ये मुर्गियाँ हमारी हैं जी, सारी की सारी गोल्डन मिश्री भी हैं और असील मुर्गा भी आपको नज़र आ रहा है वीडियो के अंदर। ये फ्लाग है हमारा और ये थोड़ा सा सांस के मसले में मुतासर था। इस मुर्गी को देखने बैठी हुई जो है ये लंबे मुंह खोलकर सांस ले रही है, साथ में छींक भी रही है। छींक आने का मकसद ये है कि मौसम जो है ना असरअंदाज हो गया इन मुर्गियों के ऊपर। 2-3 मेडिसिन इस्तेमाल कराएंगे, सस्ती सी मेडिसिन है और इंशाल्लाह हमारी मुर्गियां ना सिर्फ एक्टिव हो जाएंगी बल्कि सेहतमंद भी हो जाएंगी। बकाया सारे का सारा फार्म माशाल्लाह ठीक है। तो आपको विज़िट करवा दूँ। वो एंड में गिनी फाल बैठे हुए हैं, वो भी बिल्कुल ठीक है, चंदा चकोर जिनको कहते हैं। मगर मेडिसिन वाला पानी सब के लिए ही रख दिया है। तो 1 ml हमने जी एरीनेक सिरप का इस्तेमाल करवाया है 1 लीटर पानी में 1 ml। और इस मुर्गी को भी बता देता हूँ, इसको अकेली को भी हमने 3 मेडिसिन इकट्ठे 1-1 ml डोज़ बनाकर दे दी है। और उसके बाद 24 घंटे या 12 घंटे इसके पास ये पानी रहेगा तो ये सारी मुर्गियाँ ना पीती रहेंगी। तो इस पोजीशन में हमारी हैं जी असील मुर्गियाँ। असील मुर्गी नज़र आ रही है आपको ग्रे कलर की। एक इसका चिक्स भी छोटा सा साथ है, बेबी चिक्स है, क्यूट सा। 4-5 निकले थे, 1-2 गायब हो गए। वो फार्म से मेरा ख्याल जाली खुली हुई थी, वहाँ से गिर गए, 1-2 मर गए थे। एक बचा है बकाया, वो एंड में आपको नज़र आ रही है, एक मुर्गा और मुर्गी। और एक छोटा बच्चा है, उसकी माँ कुड़क होगी बैठ गई है। तो ये सारी जो मुर्गियाँ इस वक्त आपको नज़र आ रही है ना, सबको ही हमने ये मेडिसिन वाला पानी पिला देना है। और 2 दवाइयाँ और भी डालेंगे, वो भी आपके साथ शेयर कर देते हैं। एरीनेक ये जो तेज़ और ठंडी ठवार हवाएं चल रही हैं ना, और इस हवा के अंदर मट्टी, धूल, डस्ट वगैरह घूम फिर रही है, उड़ उड़ कर इनके सांस की नाली में जाती है। नाक इनका बंद होता है, नाक में रेशा बहने लगता है। इसके बाद यानी कि इनके फिर इन्फेक्शन हो जाता है। इन्फेक्शन की वजह से फिर इनको ना नज़ला ज़ुकाम होता है। इससे बचाने के लिए एरीनेक देंगे 2 ml फी लीटर में इस्तेमाल किया है। बड़ी मुर्गियाँ हैं 2 ml 1 लीटर पानी के अंदर। और उसके बाद हमने दे दिया है इनको, क्या नाम है जी, लेजो वेंटोलिन सिरप। वेंटोलिन है जो है ना, हमने ये भी 2 ml 1 लीटर के हिसाब से दिया। आपने मुर्गी बैठी हुई देखी और उसको हमने एक तो डोज बनाकर दे दिया है। दूसरे नंबर पे हमने इसको बिल्कुल एक्टिव रखने के लिए, ठीक रखने के लिए जो हमसे हो सकता है ना हम कर रहे हैं। बकाया साथ में लेजोवेट भी दिया है। लेजोवेट इसलिए दिया है कि इन्होंने थोड़ा सा खाना पीना भी कम हुआ पड़ा है, तो इस वजह से ये तीनों ही दवाएं हमने इकट्ठी दी हैं। वैसे एक दवाई ही काफ़ी होती है, मगर इस वक्त जो है ना तीनों दवाइयों की इनको ज़रूरत थी। लेजोवेट इनको जिगर को सही करेगा और इनका खाना पीना हज़म करवाएगा, इनको ताकत देगा, कमज़ोर नहीं होने देगा बर्ड्स को। तो ये एहतियाती तदाबीर के तौर पे हमने लेजोवेट का इस्तेमाल करवाया है। वेंटोलिन और एरीनेक ये इनको ठीक करेगा इंशाल्लाह। लेजोवेट और वेंटोलिन, एरीनेक तीनों ही मिक्स कर हमने 2-2 ml दे दिया। लेजोवेट का 1 ml इस्तेमाल करवाया फी लीटर पानी में। ये सुबह से लेकर शाम तक 8 बजे तक ये पानी चलेगा। 8 बजे के बाद पानी उठा देंगे क्योंकि मौसम ठंडा हो गया, रात को पानी ठंडा हो जाता है। ये मुर्गे भी इस मुर्गी के करीब आकर खड़े हैं क्योंकि इन मुर्गों की पकड़ाई में देगी, मगर इस मुर्गी को भी मैं अलहदा कर दूंगा। अलहदा इसीलिए करूंगा कि ये मुर्गे इसको ना तंग करेंगे। तंग करने की वजह से ना काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस वजह से इस मुर्गी को मेरा ख्याल है मैं निकाल लेता हूँ फार्म से, क्योंकि वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो के बाद इसको अलहदा कर दूँगा। मुर्गी की कंडीशन इस तरह की नहीं है कि मुर्गों की मार उठा सके। बकाया माल माशाल्लाह बेहतर कंडीशन के अंदर है, मगर हवा के दबाव से बचने के लिए आपको वीडियो में दिखाता जा रहा हूँ। इस जगह पर आकर खड़ा हो गया जिस तरफ हवा कम प्रेशर के अंदर आ रही है ना, इस तरफ आ गया सारे का सारा माल। और इस वजह से आया है कि उधर हवा इतनी ज़्यादा तेज़ है कि मेरे खुद के नाक में घुस रही है हवा तेज़। तो ये हमारी मुर्गी बैठी हुई थी, ये गंजी जो है देसी असील, ये बैठी हुई थी कुड़क पे। तो इसने एक चूज़ा निकाला था। बकाया तकरीबन इसके नीचे हमने 15 अंडे लगाए थे, 15 से 18। वो किसी से लिए थे अंडे, मुर्गी भी किसी से ली थी। तो एक चूज़ा निकला, वो भी मर गया। बकाया सारे के सारे अंडे ख़राब हो गए दोस्तों। तो कभी भी मुर्गी ने अपने ही अंडे निकलवाएं, किसी के धोखे में ना आए, क्योंकि क्या पता आपको फर्टाइल अंडे बाहर से मिलते भी हैं कि नहीं मिलते हैं। इसलिए एहतियात लाजमी करनी चाहिए। मैंने तो नुकसान उठा लिया है, बकाया आप अपना ख्याल कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा कि वीडियो पसंद आए, बात समझ में आ जाए तो ये काम कर लीजिएगा एहतियाती तौर पे, इससे पहले कि कोई नुकसान हो जाए। तो ये सारी बातें आपको बताने का मकसद ये है कि ये बड़ी काम वाली बातें हैं। मेडिसिन सस्ती सी है, कोई महंगी इतनी नहीं है।